हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे आरआरबी एनटीपीसी का जो टाइपिंग टेस्ट है उसमें जो पीडब्ल्यूडी को एग्जाम्शन मिल रहा है उसके बारे में। तो एग्जाम्शन को लेकर के पीडब्ल्यूडीज़ के मन में बहुत सारे डाउट्स हैं कि किसी का अपलोड हो गया है, किसी का फॉर्म अपलोड नहीं हुआ है, तो जिनका नहीं हुआ है उनको अब क्या करना है, या जिनका हो गया है उनको अब क्या करना है, टाइपिंग टेस्ट देना है या नहीं देना है। तो इस तरह के सारे डाउट्स इस वीडियो में क्लियर होंगे। ये वीडियो एक क्वेश्चन आंसर के रूप में है। मैंने आपकी तरफ से जो आपके क्वेश्चन हो सकते हैं वैसे क्वेश्चन बनाए हैं और जो भी आंसर उनका हो सकता है वो आंसर देने की कोशिश की है। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा अगर आप चैनल पर नए हैं तो, और सारे पीडब्ल्यूडी फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर भी कीजिएगा। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं दिव्यांग पॉइंट। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैं अपनी स्क्रीन पर आ गया हूं और अब बारी बारी से हर एक क्वेश्चन करेंगे और उसका आंसर देंगे। देखिए ऊपर लिखा हुआ है आरआरबी एनटीपीसी टाइपिंग स्किल टेस्ट एग्जाम्शन Q&A, ठीक है, यानी क्वेश्चन और आंसर। देखिए पहला क्वेश्चन मैंने बनाया है क्वेश्चन 1, हु आर एग्जेम्प्टेड फ्रॉम टाइपिंग स्किल टेस्ट। मतलब टाइपिंग स्किल टेस्ट में एग्जाम्शन किन को मिलेगा। तो इसका आंसर है ओनली VI, OH एंड सेरेब्रल पाल्सी, यानी जो विजुअली इम्पेयर्ड हैं और ऑर्थोपेडिकली हैंडीकैप्ड हैं और जिन्हें सेरेब्रल पाल्सी डिसेबिलिटी है, इन तीनों कैटेगरीज को इसमें एग्जाम्शन मिलेगा। क्वेश्चन नंबर 2 है व्हाट शुड बी द परसेंटेज ऑफ डिसेबिलिटी फॉर सीकिंग एग्जाम्शन। मतलब दिव्यांगता का कितना प्रतिशत होना चाहिए अगर आपको एग्जाम्शन चाहिए तो इसका आंसर है नॉट लेस देन 40%, यानी कम से कम 40% तो होना ही चाहिए या इससे अधिक। 40 से कम अगर आपकी डिसेबिलिटी है तो आपको टाइपिंग टेस्ट में एग्जाम्शन नहीं मिल पाएगा। क्वेश्चन नंबर 3 है हाउ कैन अ पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट टेक एग्जाम्शन। मतलब पीडब्ल्यूडी जो कैंडिडेट है वो एग्जाम्शन कैसे ले, उसको क्या करना होगा। तो इसका आंसर है बाय फिलिंग अप द प्रोफार्मा फॉर एग्जाम्शन सर्टिफिकेट, यानी उसको प्रोफार्मा फिल करना होगा जो एग्जाम्शन सर्टिफिकेट के लिए रेलवे के द्वारा दिया गया है। ठीक है, वो तो आप सबने फिल कर ही दिया है ज़्यादातर लोगों ने। क्वेश्चन नंबर 4 है व्हेन एंड वेयर टू सबमिट द एग्जाम्शन सर्टिफिकेट, यानी कब और कहाँ इसको सबमिट करना होगा। तो इसका आंसर है कैंडिडेट हैव 2 ऑप्शंस टू सबमिट द एग्जाम्शन सर्टिफिकेट। मतलब कैंडिडेट के पास 2 ऑप्शन हैं इसको सबमिट करने के। ठीक है, ऑप्शन 1 है ऑन द लिंक प्रोवाइडेड बाय आरआरबी एनटीपीसी बिटवीन 25 to 28 जुलाई 2022, यानी 25 से 28 जुलाई 2022 के बीच में ऑनलाइन लिंक पर इसको सबमिट करना है जो आरआरबी के द्वारा दिया गया था। तो ये तो आप लोग कर ही चुके हैं। और ऑप्शन 2 है एट द वेन्यू अलॉटेड फॉर टाइपिंग स्किल टेस्ट, यानी टाइपिंग टेस्ट के लिए जो आपको वेन्यू अलॉट होगा, यानी जिन्होंने अपलोड नहीं किया है या जिनका गलत हो गया उनको एडमिट कार्ड इशू होगा और जहाँ भी उनका एडमिट कार्ड होगा जिस भी सेंटर पे, वहाँ जाके भी वो सबमिट कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 है हु कैन सबमिट द एग्जाम्शन सर्टिफिकेट एट द वेन्यू अलॉटेड फॉर टाइपिंग स्किल टेस्ट। मतलब जो वेन्यू है या जो एग्ज़ाम सेंटर है वहाँ पर कौन सबमिट करा सकता है इस सर्टिफिकेट को। तो इसका आंसर है बोथ टाइप ऑफ कैंडिडेट्स। ठीक है, मतलब दोनों प्रकार के कैंडिडेट। अब वो दोनों प्रकार कौन से हैं, हु गॉट रिजेक्टेड स्टेटस, यानी जिन्होंने सबमिट किया था 25 से 28 के बीच में ऑनलाइन, उनका रिजेक्ट हो गया है, वो भी ऑफलाइन जा कर के सेंटर पे सबमिट करा सकते हैं। और दूसरा हु कुड नॉट अपलोड द सेम ऑल्सो, यानी कुछ लोग ऐसे होंगे जो सबमिट ही नहीं कर पाए, यानी ऑनलाइन उन्होंने अपलोड किया ही नहीं, वो भी जा कर के फिज़िकली एग्ज़ाम सेंटर पे सबमिट करा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 है हाउ कैन द PWD कैंडिडेट्स चेक देयर एग्जाम्शन स्टेटस, यानी कि जो PWD कैंडिडेट हैं वो अपना एग्जाम्शन का स्टेटस कि रिजेक्ट हुआ कि सेलेक्ट हुआ क्या हुआ वो कैसे चेक कर सकते हैं। तो इसका आंसर है बाय एंटरिंग देयर रजिस्ट्रेशन नंबर एंड डेट ऑफ बर्थ ऑन द लिंक। ठीक है, आरआरबी के द्वारा एक लिंक दिया गया है, उस पर आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालेंगे तो आप वहाँ पर स्टेटस चेक कर पाएंगे। द लिंक इज़ इन द डिस्क्रिप्शन ऑफ दिस वीडियो।
इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको वो लिंक दे रहा हूँ और वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 है, हाउ टू चेक द एग्ज़ाम सेंटर फॉर टाइपिंग टेस्ट और सबमिटिंग द एग्जाम्सन सर्टिफिकेट। यानी कि आप कैसे चेक कर सकते हैं कि आपका एग्ज़ाम सेंटर कहाँ पे पड़ा है और कहाँ पे आपको एग्जाम्सन सर्टिफिकेट सबमिट करना है। ठीक है, तो इसका आंसर है बाय द सेम लिंक गिवन इन द डिस्क्रिप्शन ऑफ दिस वीडियो। यानी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है उसी से आप ये चीज़ भी कर पाएंगे। यानी उसी लिंक से आप स्टेटस भी चेक कर सकते हैं और उसी लिंक से आपको जिनका सबमिट नहीं हुआ है, जिनका सक्सेसफुल सबमिट नहीं हुआ है, उनको एडमिट कार्ड भी उसी लिंक से निकालना होगा। ये अपनी जो सिटी स्लिप अभी आई हुई है कि किस शहर में आपका टाइपिंग टेस्ट होगा, वो वहाँ से देख सकते हैं उसी लिंक से। क्वेश्चन नंबर 8 है, हुज एग्जाम्सन सर्टिफिकेट हैज़ बीन एक्सेप्टेड डू दे ऑल्सो नीड टू गो टू द एग्ज़ाम सेंटर। यानी जिनका एग्जाम्सन सर्टिफिकेट एक्सेप्ट हो गया है, ठीक है, मान लिया गया है, क्या उनको भी एग्ज़ाम सेंटर जाने की ज़रूरत है? तो इसका आंसर है नो, यानी नहीं। देयर एडमिट कार्ड विल नॉट बी इशूड बिकॉज दे हैव ऑलरेडी गॉट एग्जाम्सन। जिनको ऑलरेडी एग्जाम्सन मिल गया है, जिनका एक्सेप्ट कर लिया गया है, उनका एडमिट कार्ड इशू ही नहीं होगा। ठीक है, वहाँ पर कुछ और लिख के आएगा जब आप स्टेटस देखेंगे तो या तो आपका स्टेटस सक्सेसफुल होगा, आपका एक्सेप्ट कर लिया गया है, या फिर स्टेटस की जगह एडमिट कार्ड आ जाएगा। दो ही चीज़ें होंगी सिर्फ। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 9 है, 9, विल द एग्जाम्शन फॉर्म टाइपिंग टेस्ट अफेक्ट द स्कोर और सिलेक्शन। यानी जो टाइपिंग टेस्ट एग्जाम्शन आप दे रहे हैं, सर्टिफिकेट सबमिट कर रहे हैं, क्या उससे आपके मार्क्स पर या स्कोर पर या सिलेक्शन का जो प्रोसेस है उस पर कोई असर पड़ेगा? तो इसका आंसर है नो, नहीं पड़ेगा, नॉट एट ऑल, बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा। बिकॉज बोथ द टाइपिंग टेस्ट एंड द एग्जाम्शन सर्टिफिकेट आर इक्वल। मतलब ये दोनों ही चीज़ें बिल्कुल बराबर हैं। बोथ आर क्वालिफाइंग इन नेचर, दोनों तो क्वालिफाइंग है। चाहे आप सर्टिफिकेट जमा कर दीजिए, चाहे आप टाइपिंग टेस्ट दे दीजिए, दोनों इक्वल हैं। द फाइनल सिलेक्शन मेरिट लिस्ट विल बी बेस्ड ओनली ऑन द CBT2 स्कोर। यानी जो आपका मेंस एग्ज़ाम हुआ था जून में, या आप कह लीजिए CBT2 हुआ था, उसका जो स्कोर है सिर्फ उसी पर मेरिट बननी है। ठीक है, तो टाइपिंग टेस्ट का या टाइपिंग एग्जाम्शन सर्टिफिकेट का कोई असर इस पर नहीं पड़ने वाला है। क्वेश्चन नंबर 10 है और ये लास्ट क्वेश्चन है, हुज एग्जाम्शन सर्टिफिकेट हैज़ बीन एक्सेप्टेड व्हाट दे नीड टू डू। जिनका एग्जाम्शन सर्टिफिकेट एक्सेप्ट कर लिया गया है, उनको अब क्या करना है, क्या ज़रूरत है उनको? तो उसका आंसर है नथिंग, उन्हें अब कुछ नहीं करना है। जस्ट चिल एंड वेट फॉर द फाइनल रिजल्ट। अपने फाइनल रिजल्ट का वेट कीजिए, इंतज़ार कीजिए। तो देखिए, पहला स्क्रीनशॉट तो ये है, थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। जो आपको लिंक दिया गया है NTPC का डिस्क्रिप्शन में, उसको जब आप ओपन करेंगे तो आपको ऐसा लिखा हुआ दिखाई देगा। यहाँ पे आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ फिल करना है और यहाँ पर आप क्लिक करेंगे लॉगिन के लिए, तो लॉगिन हो जाएगा। ठीक है, लॉगिन होने के बाद फ्रेंड्स, या तो आपको एग्ज़ाम सिटी दिखाई देगी, ठीक है, कुछ डिटेल्स आपको दिखाई देंगी जैसे आपका नाम, फादर्स नेम वगैरह, और फिर एग्ज़ाम सिटी दिखाई देगी कि आपका एग्ज़ाम जो टाइपिंग टेस्ट का है वो कहाँ पर है। और जिन्होंने अपलोड कर दिया है, जिनका रिजेक्ट नहीं हुआ है, ठीक है, जिनका सेलेक्ट हो गया है, उनको सीधा कुछ और दिखाई देगा। और जिनका रिजेक्ट हो गया है या जिन्होंने अपलोड नहीं किया है, जिन्हें भी टाइपिंग टेस्ट सेंटर पर जाना है, उन सब का एडमिट कार्ड या फिर एग्ज़ाम सिटी दिखाई देगा। और जिनका एक्सेप्ट हो गया है उनको ये दिखाई देगा। देखिए थोड़ा सा नीचे अगर आप आएंगे, नेम्स और फादर नेम्स की डिटेल के नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको नोट लिखा हुआ है, यू आर एग्जेम्प्टेड फ्रॉम टाइपिंग टेस्ट। यानी आपको टाइपिंग टेस्ट से एग्जेम्प्ट कर दिया गया है, तो आप हो गए। तो आपको अब एग्ज़ाम सिटी नहीं मिलेगी। इसका मतलब ये है कि आपको सेंटर पर नहीं जाना है। ठीक है, तो अब यहीं पर ये वीडियो समाप्त होती है फ्रेंड्स। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। फिर भी अगर किसी के मन में कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा, मैं आंसर देने की कोशिश करूँगा।
और फ्रेंड्स वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ अधिक से अधिक शेयर करें और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का बटन ऑन कर दें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप वीडियो को देख सकें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।